देखिए हमने इसके हेड लगा दिया है, अभी टेम्परेरी हेड लगाया है, इसमें गैस के डायनाबॉन्ड वगैरह नहीं लगाया है। हेड लगा के इसको करीब करीब 15 से 20 मिनट चला देंगे हम इसको लोड पे, और देखेंगे कि पिस्टन तेल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो चलिए चालू करके देख सकते हैं। चालू हो गया हमारा।